कोरोना संक्रमण से बचाव के लिए कोविड केयर सेंटर में विभिन्न प्रबंध किए गए हैं। ग्राम पंचायत म्याना, जनपद गुना में कोविड केयर सेंटर में सर्दी, जुकाम एवं खांसी के मरीजों के लिए भाप केंद्र बनाया गया है। ग्राम पंचायत म्याना में नोजल लगाकर उन्हें एक प्रेशर कुकर से जोड़ा है, जिससे लोगों को भाप लेने की सुविधा मिल रही है। कोविड केयर सेंटर में स्थापित भाप केंद्र की सुविधा का लाभ उठाते हुए सर्दी, जुकाम एवं खांसी के मरीज स्वस्थ हो रहे हैं।